फ़ोन की आवाज़ कैसे बढ़ाएं? यदि तुम्हारे फ़ोन की आवाज़ नॉर्मल है 100% तो आप उसको इंक्रीज़ करके 200% तक ले जा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा फिर चाहे आप गेमिंग करते हैं या फिर नॉर्मली ही फ़ोन को यूज़ करते हैं, किसी को कॉल करते हैं, तब आपकी आवाज़ काफ़ी धीमी सुनाई देती है, या फिर आप किसी सॉन्ग या फिर कुछ भी प्ले करते हैं तो काफ़ी स्लो आवाज़ देती है। इवन अगर आप किसी इनकमिंग कॉल को पिक करते होंगे, वहाँ पे आपकी आवाज़ तो जाती है, बट जो रिसीव करते हैं आप, उसकी आवाज़ भी काफ़ी स्लो हो जाती है। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जस्ट कैसे आप सिंपल से मेथड को फॉलो करके अपने फ़ोन की आवाज़ को 2x तक ले जा सकते हो, यानी कि 200% तक ईजिली इंक्रीज़ कर सकते हो। एंड देखने को आता है जितने ज़्यादा फ़ोन पुराने हो जाते हैं, 1 या फिर 2 साल, उनकी जो स्पीकर की साउंड है वो काफ़ी कम हो जाती है, धीमी होती चली जाती है, और लोग जो है इसको रिपेयर कराने चले जाते हैं कि भाई इसकी साउंड क्यों कम हो रही है। रीज़न होता है यहाँ पे आपको कुछ ऐसे स्टेप्स फॉलो करने हैं जो मैं आपको पर्सनली बताऊँगा, जो आईफोन वाले एप्पल स्टोर पे भी इस चीज़ को डन करते हैं अपने आईफोन्स की वॉइस को इंक्रीज़ करने के लिए। वो मैं आपके साथ शेयर करूँ, एंड उस चीज़ को फॉलो करने के बाद आप पर्सनली मुझसे कांटेक्ट करेंगे, भाई क्या चीज़ बताई है इतनी ज़्यादा वर्किंग है कि उनकी फ़ोन की जो स्पीड है वॉइस की वो काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हो जाती है, एंड उनको कुछ भी रिपेयर नहीं कराना है, घर पे ही कर सकते हैं वो, ठीक है। एंड अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि फ़ोन की आवाज़ को 200% तक कर दिया तो उसकी आवाज़ ही फटने लग जाए। जी नहीं, बिल्कुल ही क्लियर आपको एंड स्मूथ सुनाई देगी, एंड ये तुम देखो एंड अप्लाई करो। काफ़ी सारे केसेस होते हैं, लोग अपना फ़ोन रिपेयर कराने दे देते हैं कि भाई देखो क्या हो गया, फ़ोन की आवाज़ धीमी क्यों आ रही है, हो जाता है। एंड बहुत ही सिंपल सा तरीका है, जो हिडन सेटिंग्स है वो आपको बताऊंगा, जो शायद ही आपको पता हो। नॉर्मल तो आपको पता है कि साउंड एंड वाइब्रेशन में जाके आप सब कुछ इंक्रीज़ कर देते हैं, बट इसके अंदर भी कुछ होता है जो आपको यहाँ पे जानना चाहिए। ऑलराइट भाई लोग, तो आपका भाई यहाँ पे बिल्कुल ही यूनिक चीज़ बताएगा जो शायद ही आपको कोई बताए, बट ये पर्सनली मैं यूज़ करता हूँ, 101% वर्किंग एंड सेफ है। आपको इसको क्लीन करना है। आप कहोगे क्या भाई यहाँ पे हम वाटर अभी पानी का इस्तेमाल करने? जी बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे आपको क्या करना है, कुछ इस तरीके से क्लीन करना है एट होम, आपको घर पे ही ये करनी है। बताना चाहूँगा दोस्तों, जो एप्पल स्टोर है अपने आईफोन्स को इसी तरीके से जो डस्ट है उसको क्लीन करता है। एंड यहाँ पे आपको पेट्रोल या फिर एसीटोन, ये मार्केट में आपको मिल जाएंगे, यहाँ पे आप ड्रॉप करके इस तरीके से क्लीन करना। यकीन मानो दोस्तों, यहाँ पे भी आप क्लिक करना, जो आपके यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे जो हल्का हल्का जो डस्ट चला जाता है, आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे कभी ना कभी आप नोटिस करना, इतनी ज़्यादा डस्ट होती है यहाँ पे, आप इसको हटा सकते हैं, ठीक है। वो डस्ट ही होती है, जैसे आपको पता है हैंड टू हैंड चले जाते हैं, यहाँ पे मिट्टी या फिर डस्ट आ जाती है काफ़ी सारी, तो इसकी मदद से आपको ऐसे से करना है, उसमें ड्रॉप करना है। जस्ट सिंपल ही आपको ये ब्रश को जो है ड्रॉप करना है, इस तरीके से डिप करना है, वाटर में नहीं करना है बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। आपको यहाँ पे पेट्रोल या फिर एसीटोन, दोबारा सुन लो, पेट्रोल या फिर एसीटोन, दोनों में से जो मिल जाए इस तरीके ड्रॉप करके यहाँ पेट्रोल एंड एसीटोन को यूज़ करने का रीज़न ये है कि वो हल्का होता है, वो हवा के साथ उड़ जाता है। जी हाँ, तो वो इसमें आपके इकट्ठा नहीं होगा, जाके इसको डैमेज नहीं करेगा। डेट्स वाई मैं कह रहा हूँ, आपको एसीटोन या फिर पेट्रोल मिल जाए, कहीं से भी मिल जाएगा, तो आप इसको डिप करके इस तरीके से क्लीन करना, यहाँ से भी कर देना, एंड बिल्कुल ही नीट एंड क्लीन हो जाएंगी ये आपके स्पीकर। ये मैंने आपको पहला बताया। इवन इतना करते ही तुम्हारे यहाँ पे 90% प्रॉब्लम कवर हो जाएगी। जी हाँ, तो आपको कोई नहीं बताता, लोग आपको सेटिंग्स में जाके बताते रहते हैं ये कर लो वो कर लो। अब मैं आपको सेटिंग्स भी बताऊंगा जो आपको मिलकर यहाँ पे आपके फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाएंगी, ठीक है। ये कर लोगे ना, ठीक है। अब आती है बारी यहाँ पे सेटिंग्स पे जाओ। सेटिंग्स पे जाने के बाद तुम्हें क्या करना है, इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे तुम्हें बेसिक चीज़ तो बता देता हूँ, एंड जो काफ़ी हाई लेवल की वो भी देख लो। आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करो। अब देखो यहाँ पे तुम्हें मिल जाती है मीडिया। मीडिया का मतलब होता है जो तुम गाने बाने सुनते हो, ठीक है, ये उसकी आवाज़ है, इसको तुम हाई कर लो पूरा, ठीक है, सभी को पूरा कर सकते हो। रिंगटोन, रिंगटोन जैसे तुम्हें जो है रिंगटोन काफ़ी स्लो सुनाई देती है तो इंक्रीज़ करो, अदरवाइज़ तुम इसको इतना कर सकते हो। सबको हाई कर लो इस तरीके से, ठीक है। नोटिफिकेशन को भी हाई कर सकते हो, ये अलार्म, ठीक है। अब ये कर लिया, अब तुम्हें बात है इस तरीके से, अरे बंद हो जा, हाँ ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे आती है, यहाँ पे आती है डू नॉट डिस्टर्ब। अब देखो डू नॉट डिस्टर्ब, अगर आपने इसको इनेबल किया तो इसको अभी के अभी ऑफ करो। अगर तुमने इसको इनेबल किया तो तुम्हें कोई भी वॉल्यूम सुनाई नहीं देगी, चाहे रिंगटोन या फिर कुछ भी नहीं सुनाई देगा, ठीक है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बारी आती है इस तरीके से मोर साउंड एंड हैप्टिक्स, आप इसको जो है इनेबल कर लो, ठीक है, देखने को मिल जाएगी। प्लस यहाँ पे अब बैक करो। अब मैं तुम्हें इस वाले फ़ोन में बताना चाहूँगा, फॉर एग्जाम्पल अगर तुम किसी भी चीज़ को यहाँ पे इस तरीके से करते हो, ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक ये बटन मिल जाता है, ठीक है। अब देखो कई बार लोग कहते हैं कि भाई हम कॉल करते हैं, हमारे पास जो है आवाज़ नहीं सुनाई देती फास्ट, तो ये जो है मैंने तुम्हें बताया क्लीन करने वाला, ये इसमें
ये क्लीन करने वाले जो बताएं ये कर दो। ये तो मेरा नया फ़ोन है, इसमें तो कुछ भी रच नहीं है। जो मैंने तुम्हें क्लीन वाला बताया ना वो करो, ठीक है। इतना करोगे बस। 10% जो सेटिंग जो बताई है यहाँ पे ध्यान रखना कि तुम्हारा जो डू नॉट डिस्टर्ब है ये इनेबल नहीं होना चाहिए। इससे क्या होता है, तुम्हें कोई भी जो है साउंड नहीं सुनाई देगी, जस्ट तुम्हारा फ़ोन पूरा का पूरा साइलेंट मोड में चला जाएगा। तो तुम्हें ये नहीं, बिल्कुल भी नहीं करना है। जस्ट आपको जो इसको ऑफ करना है, जिसको हम डू नॉट डिस्टर्ब कहते हैं, यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ये देखो, ये इस तरीके से इनेबल होगा तो इसको ऑफ कर देना। प्लस यहाँ पे जाके सेटिंग्स में जो तुम्हें मैंने इस तरीके से सेटिंग बताई मैं दोबारा बता देता हूँ, ठीक है। बट मेन जो तुम्हें क्लीन वाला बताया वो करो जाके, ठीक है। उसका जुगाड़ कर लो, वो बढ़िया है। इस तरीके सारी इंक्रीज़ कर देना सारा ही, ठीक है। एंड देन तुम्हें यहाँ पे देखने को मिल जाता है डू नॉट डिस्टर्ब, इसको ऑफ रखो। ऑफ रखना है तुम्हें, ठीक है। डू नॉट डिस्टर्ब को ऑफ कर दो। प्लस यहाँ पे इस तरीके से आती हैं और भी तुम्हें काफ़ी तरह तरह की जो सेटिंग्स मिल जाएंगी, सारी यहाँ पे इनेबल कर सकते हो। देखो, डायल पैड टोन से यानी कि जो तुम टाइप करते हो वो तुम्हें इनेबल कर सकते हो। वाइब्रेशन, अब देखो वाइब्रेशन को तुम ऑफ कर सकते हो। मैं आपको बताना चाहूँगा जो वाइब्रेशन है वो तुम्हारी जो वॉइस है, साउंड है, उसको कम कर देती है। तो जो है वाइब्रेशन ऑफ कर दो। जैसे कि तुम दिखाना चाहूँगा वाइब्रेशन, यहाँ पे आती है टच वाइब्रेशन, मैंने ऑफ करके रखी है, ठीक है। टच साउंड इनेबल कर सकते हो। एंड यहाँ पे आती है इस तरीके से जो वाइब्रेशन है उसको टोटली ऑफ करो। यहाँ से जाके मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, इस तरीके से आती है वाइब्रेट फॉर नोटिफिकेशन, इसको ऑफ कर दो, ठीक है। इनकमिंग कॉल में अगर वाइब्रेशन चाहते हो तो रख सकते हो, अदरवाइज वाइब्रेशन ठीक है रहने दो, नहीं तो पता नहीं लगेगा तुम्हें कोई कॉल आती है। बट ये जो है वाइब्रेट जब होता है फ़ोन तो तुम्हें वॉइस नहीं सुनाई देती है। बट ऑलराइट, तो तुम्हें बस इतना ही करना है, ये सारी इंक्रीज़ कर दो हाई लेवल पे बस, और ये क्लीन कर देना जैसे समय के साथ साथ इसमें। तो ठीक है भाई लोग, आप सभी को बस इतना ही ध्यान रखना है, जो मैंने तुम्हें क्लीन वाला बताया वो कर लो, और ये छोटी सी जो सेटिंग्स बताई ये डन कर लो। आपकी फ़ोन की जो वॉइस है, वो साउंड है, वो काफ़ी हद तक इंक्रीज़ मिलेगी आपको। आशा करता हूँ वीडियो तुम्हारे लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी द नेक्स्ट वीडियो गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।